हेलो फ्रेंड्स, स्किल्ड हिंदुस्तान होम्स केयर में आपका स्वागत है। आप देख सकते हैं सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर है। स्टूडेंट यहाँ पे देख सकते हैं ये ब्रेजिंग कर रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे हमने चेक किया तो लीकेज मिला हमको। ये ब्रेजिंग कर रहे हैं यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी ऐसे मैकेनिकल कोर्स करना चाहते हैं, RAC कोर्स करना चाहते हैं, अपने मालिक खुद बनना चाहते हैं, एक अच्छा खासा इनकम चाहते हैं, तो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करिए। यहाँ पे आपको फ्रिज, AC, वॉशिंग मशीन, गीज़र, हीटर, कूलर सभी चीज़ों के बारे में सिखाया जाता है और काफ़ी अच्छे से सिखाया जाता है। तो अगर आप इस चीज़ों को सीखना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय हिंदुस्तान।